Disclaimer. This channel does not promote any illegal activities. All content provided by this channel is meant only for educational purpose only. Copyright disclaimer under Section 107 of the Copyright Act 1976. Allowances made for fair use for purposes such as criticism, comment, news reporting, teaching, scholarship, and research. Fair use is a use permitted by copyright statute that might otherwise be infringing. Non-profit, educational, or personal use tips the balance in favor of fair use. Indian Penal Code or 29A, Electronic Record, Section 2. Cyberstalking. Cyberstalking means following the person with the intent to harass or embarrass other person. When these acts are committed with the aid of computers and internet, it is termed as cyberstalking. Stalking can be on social media, through SMS, phone calls, etc. It often also involves criminal intimidation, Section 503 IPC, and extortion. नमस्कार दोस्तों, वेलकम टू माय चैनल क्रिएटिव हार्डवेयर एंड साइंटिस्ट। और आप देख सकते हैं यहाँ पे एक सोनी का ई सीरीज का लैपटॉप आया है, जो कि मैं अभी विंडोज चालू कर रहा हूँ। ये i3 है और ये विंडोज चालू हो रहा है। ओके, चालू होने के बाद मैं आपको दिखाऊंगा इसमें कौन सा प्रॉब्लम आ रहा है। ठीक है, तो देखिए यहाँ पे मैं स्पीकर का वॉल्यूम ज्यादा कर देता हूँ। ओके ये कर दिया 98 और यहाँ पे मैं कुछ सॉन्ग्स प्ले करूँगा। तो यहाँ पे चलिए मैं इधर से कुछ प्ले कर लेता हूँ। यहाँ पे क्या है, वीडियो, इसमें कुछ नहीं है, इसमें शायद हमें, तो ये एक गाना है। यहाँ पे बहुत कुछ गाना है, पर कौन सा गाना कॉपीराइट नहीं आ सकता है वो चलाऊंगा। अच्छा, ये आशिक बनाया, चलाता हूँ। चला दिया, तो मैं नीचे कर देता हूँ, क्योंकि पूरा अगर दिखा दिया तो इसमें प्रॉब्लम हो जाएंगी। तो देखिए मैं पूरा साउंड फुल कर दिया, पर यहाँ से ये दो स्पीकर है, तो दो स्पीकर से कुछ साउंड नहीं आ रहा है, पर ये वीडियो बिल्कुल चल रहा है। तो मैं हेडफोन को लगाता हूँ, तो आपको शायद सुनाई देगा। देखिए ये हेडफोन का कनेक्शन मैं लगा रहा हूँ इधर, ये देखिए। ओके, शायद सुनाई देगा, पर यहाँ से कुछ बाहर से कुछ सुनाई नहीं दे रहा है। माइक्रोफोन की तरफ मैं लेके जा रहा हूँ, आपको सुनाई दे रहा है कि नहीं दे रहा है मेरे को नहीं मालूम, पर इसे खोलने के बाद इसमें कुछ साउंड नहीं आ रहा है। ठीक है, तो मैं इसको बंद कर देता हूँ। ओके, और एक ही फुटेज में बना रहा हूँ इस वीडियो को। आप कृपया पूरा का पूरा देखिएगा और बताइएगा, क्योंकि ये जो वीडियो बनेगा इसमें 2-3 ट्रिक हम अप्लाई कर सकते हैं, क्योंकि इसका ये ऑडियो जैक से साउंड आ रहा है, पर इधर स्पीकर में साउंड नहीं आ रहा है। तो इसमें ये जुगाड़ भी हम लगा सकते हैं। ये जुगाड़ बनाए थे, एक वीडियो में दिखाए थे कैसे बनाए। ठीक है, तो अब चलिए मैं आपको दिखाता हूँ एकदम। और यहाँ पे ये बैटरी निकल गया, और आप यहाँ पे देख सकते हैं, यहाँ पे ये स्पीकर का कनेक्शन इधर सब कुछ लगा हुआ है। तो इधर स्पीकर का कनेक्शन आप चेक कर सकते हैं। यहाँ पे ये सही है कि खराब है, तो इसके लिए आपको बाजार मोड में रखना है। पर ये सही है। मैं सब पहले जब ये आए थे तब सोचे थे कि इसका स्पीकर खराब है, तो इसलिए साउंड नहीं आ रहा है। तो इसे हम चेक किए, तो आप भी चेक कर सकते हैं। तो कैसे किए आप देखिए, जूम कर दिया, ये स्पीकर का जो कनेक्शन है, तो ये कनेक्शन में हम ये सिर्फ 2 प्रोब को लगाएंगे, तो इसमें बीप साउंड सुनाई देगा। सुनाई दे रहा है। तो हम इसका जो कॉयल है, ये बैटरी बोल रहा हूँ मैं, स्पीकर का जो कनेक्शन है इसे निकाल दिया। इसे भी हम दोनों का पॉइंट्स में ये तार लगा के चेक कर सकता हूँ। तो ध्यान में रखिए, 2 प्रोब एक साथ में टच होने से भी ऐसे आवाज आती है, लेकिन संभल के करना है आपको। ओके, तो स्पीकर सही है इसका। तो अब हम इसको ढूंढेंगे, इसका ऑडियो आईसी किधर है। तो चलिए इसको लगा देते इधर। ओके, और लगाने के बाद यहाँ पे देखिए आपको ऑडियो आईसी की तरफ यहाँ पे एक आईसी दिख रहा है, ये लैन का आईसी है। ठीक है, ये रियल टेक का है। और यहाँ पे ऊपर की तरफ फैन के ऊपर में आपको और 2 आईसी दिखने को मिलेगा, जो कि मैं आपको दिखा रहा हूँ। थोड़ा सा सब्र कीजिए। ये देखिए यहाँ पे और यहाँ पे
तो ये हेडफोन का जो साउंड होता है उसके लिए है, और ये जो स्पीकर का साउंड है उसके लिए यही है। ठीक है, तो इसमें से कुछ कनेक्शन जो नॉर्मल हेडफोन का साउंड जाता है आउटपुट वो कंट्रोल करता है, क्योंकि जब हम लोग इसको जैक में यहाँ पे लगाते हैं जैक, तो तब ये आईसी का कनेक्शन मतलब मेन जो इनबिल्ट स्पीकर का कनेक्शन होता है वो बंद हो जाता है। तो इसके लिए कुछ मॉसफेट वगैरह या फिर ट्रांजिस्टर वगैरह यहाँ पे लगा रहते हैं। तो हम इसका कनेक्शन ट्रेस करेंगे, तो ट्रेस करके अगर मेरे को पता लग गया तो मैं उसको डायग्राम बना के भी आपको दिखाएंगे। ठीक है, और हो सके तो आप इसका स्कीमेटिक भी डाउनलोड कर सकते हैं, पर मेरे को ज़रूरत नहीं है और उतना टाइम भी मेरे पास नहीं है, और भूख भी लगी है भाई। और चेक करेंगे। ओके, ओके। और यहाँ पे कुछ देखने में प्रॉब्लम हो रहा है, लाइट बंद करना पड़ेगा, ये वाला लाइट, ताकि मेरे को कैमरा में दिखाई देगा। जूम कर देता हूँ। ओके, देखने में कुछ दिक्कत हो रहा है। और यहाँ पे कुछ दिख रहा है आपको, ये यहाँ से तार जा रहा है, बीप साउंड आ रहा है इधर से, लेकिन इसका तार का कनेक्शन ब्रेक हुआ है कि नहीं हुआ है देखेंगे, क्योंकि ये इसके साथ कनेक्टेड हुआ है, मतलब इस आईसी के साथ ये कनेक्शन जा रहा है। तो हम इसको चेक करेंगे। नहीं आ रहा है, तो शायद मेरे को पता लग गया है। तो एक मिनट रुकिए, मैं इसका डायग्राम दिखाता हूँ आपको। तो देखिए, ये जो ट्रांजिस्टर आप देख रहे हैं, तो इसमें क्या है मैं आपको दिखाता हूँ। ऐसे है कनेक्शन। तो मान लीजिए कि ये ट्रांजिस्टर है और इसकी ये पिन से तार जा रहा है, और तार जाते जाते यहाँ ऐसे ऐसे गोल गोल शोल्डर का पॉइंट्स होता है। तो वहाँ पे एक पॉइंट्स में से दूसरी पॉइंट्स में से ये ऐसे घूम घूम के जा रहा है उधर। तो यहाँ पे भी एक पॉइंट से और यहाँ पे भी एक पॉइंट से। तो इस पॉइंट से यहाँ से यहाँ तक तो बीप आ रहा है, पर यहाँ से यहाँ तक बीप नहीं आ रहा है, और इधर से भी इधर बीप नहीं आ रहा है। मतलब मान लीजिए कि ये है और ये बी और ये सी। तो देखिए, ये सी से ए तक क्वांटिटी नहीं आ रहा है, पर सी से ए से बी तक क्वांटिटी आ रहा है। तो इसका मतलब ये लाइन ब्रेक हो सकता है, पर मैं इसे एक बार कॉन्फर्म कर लेता हूँ। तो इसके लिए मैं मोबाइल का फ्लैश ऑन करूँगा। ओके, और अब देखूंगा, बाजू में से देखूंगा। दिखा नहीं पा रहा हूँ, भागना এটা ধরো তো এক সেকেন্ড, আমি এক সেকেন্ড ধরো, এটাকে ধরো, ভালো করে ধরবে, হাত ডিস্টে ধরো। হ্যাঁ, अच्छा এবার দেখা যাচ্ছে, নড়াবে না। अच्छा, अब देखिए, ये जो कनेक्शन है यहाँ पे, तो ये यहाँ से घूम के इधर तक जा रहा है, ठीक है, और इधर से होके इधर इधर जा रहा है इधर। तो
यहाँ से यहाँ तक तो कनेक्शन आ रहा है, पर इधर से इधर और इधर से इधर नहीं आ रहा है, तो इसे हम डायरेक्टली शॉर्ट कर सकते हैं। ठीक है, पर मेरे को कोई देख नहीं रहा है, दिखाई नहीं दे रहा मेरे को, लाइट में कुछ प्रॉब्लम है। तो स्कीमेटिक डाउनलोड किया होता तो बहुत बढ़िया होता। ठीक है, पर ये देखिए यहाँ से यहाँ तक ओम्स आ रहा है, लेकिन बीप साउंड नहीं आ रहा है, पर जॉइनिंग है तार। ठीक है, लेकिन इधर से इधर तक आ रहा है, ये ट्रांजिस्टर की ये ऊपर वाला पिन तक इधर से आ रहा है, लेकिन इधर से ये यहाँ पे ब्रेक हो रहा है। ठीक है, तो हम इसमें जंपर लगाएंगे। ऑफ। চেষ্টা করে দেখো আছে দেখো গুছানো হয়ে যাবে ওখানে দেখো তো সরি और अभी यहाँ से लाइन आ रहा है, आप देख सकते हैं, पर इसमें मॉइस्चर लग गया है तो इसीलिए ऐसे हो रहा है। प्लीज हटता था चिमटी तो इसे थोड़ा सा साफ करूँगा और मैं आपको दिखाऊंगा। और क्या किया, आपको अच्छे से दिखाई नहीं दिया, तो ये प्रॉब्लम है। ओके, तो देखिए जितना भी यहाँ पे शोल्डर पॉइंट है उसे मैं फिर से सोल्डरिंग किया तो ये बन गया। ओके, तो मैं इसे फिर से चेक कर रहा हूँ, तो देखिए दोनों पिन्स को मैं देखिए एक साथ नहीं जोड़ रहा हूँ। ओके, तो यहाँ पे अभी कनेक्शन बन गया है, तो हम थोड़ी देर के बाद इसे चेक करेंगे। ओके,
तो इस जुगाड़ ये इसमें अगर नहीं होता तो मैं जुगाड़ लगाऊंगा इसमें, ठीक है। तो चलिए इसे चेक करते हैं। मैं इसे चला रहा हूँ। बैटरी मिलेगा चलेगी। चल तो अभी शायद इस बैटरी में चार्ज नहीं है। ওই ব্যাগের মধ্যে আছে, ওই যে ব্যাগটা নিয়ে এসছে ওই লোকটা। अभी इसमें चार्ज नहीं है, इसकी वजह से ऐसे हो रहा है ना। लेफ्ट साइड में है। तो अभी ये चालू ही नहीं हो रहा है, कुछ तो गड़बड़ है। डिविडेटर को निकाल देता हूँ। तो गाइस अभी बिना बैटरी के चार्जर से सिर्फ मैं चालू किया इसको, और अब देखूंगा कि इसमें पहाड़ चला था, गरम हो गया प्रचंड। और मैं इसे फिर से इसमें कुछ साउंड वगैरह चला के देखता हूँ कि साउंड आ रहा है कि नहीं आ रहा है। अगर नहीं हुआ तो लगाएंगे वो जुगाड़, ठीक है। बंद हो गया, साउंड आया है पर बंद हो गया है। तो इसको मैं बंद करके देखता हूँ। ओके, क्योंकि ये फैन नहीं घूम रहा था जब मैं इसमें इधर लगाए, तो इसकी वजह से ओवरहीट की वजह से ये बंद हो गया है। तो मैं कवर को लगा के देखता हूँ। और ये अगर ठीक हो जाता है, मतलब ठीक तो हो गया है मेरे हिसाब से, तभी मैं इसमें वो जुगाड़ लगाने का तरीका एक बार समझाए थे। और इस वीडियो का लिंक में डिस्क्रिप्शन में इसका लिंक, जो जुगाड़ वाला लिंक, वो मैं डालूंगा, ठीक है। और इसमें भी मैं दिखा दूंगा उसको कैसे लगाते, तो उसको कैसे बनाते हैं उसके लिए आपको देखना है, तो वो वीडियो भी देखना है, अब आपको देखना है, वरना नहीं कर पाएंगे आप, ठीक है। तो ये फिर से चालू हो रहा है। ओके, और एक बार देखेंगे कि साउंड आ रहा है कि नहीं आ रहा है। अगर आ रहा है तो लाकीली इसे डिलीवर कर देंगे। क्या ओरिजिनल से ना, ओरिजिनल से देता है। हाँ, খারাপ হয়নি, কত পুরনো মাল। পাখাটা বন্ধ করতে হবে।
थोड़ा सा वेट कीजिए और मैं इसे फिर से चलाऊंगा और इसको काट नहीं करूंगा, क्योंकि कुछ लोग ऐसा है कि उसको प्रूफ चाहिए। और भाई मैं फिर से बोल रहा हूँ कि बैकग्राउंड में कुछ साउंड वगैरह, फैन का आवाज, इसमें किसी का अगर दिक्कत है तो भाई मत देखो वीडियो, क्योंकि फैन अगर बिना चलाए मैं रहता हूँ तो इधर मैं मर जाऊंगा। एसी नहीं है मेरे पास, ठीक है, तो फैन कभी कभी चलाना पड़ता है ताकि गर्मी से मैं बच सकूं। और अभी गर्मी का सीजन है, तो बैकग्राउंड में जो पंखे का आवाज है उसमें किसी का अगर दिक्कत हो रहा है तो भाई साइलेंट ही मत देखो वीडियो, ओके। और एक बात, एक वीडियो मैं बनाए थे फुल वीडियो, और उसका डिस्क्रिप्शन में और उसका कार्ड्स में मैंने दिए थे दूसरी चैनल का लिंक, उसका फुल वीडियो। ट्रेलर देख के ही सब लोग उसमें डिसलाइक करने लग गए थे। भाई क्या गलत किया था मैंने? उसको फ्री में ही रखे थे, पेड नहीं किए थे, तो क्या बुराई है उसमें, ये तो बताओ। और उसका फुल लिंक मैंने दे दिया था दूसरी चैनल में, ठीक है। तो अब देखिए, চলে এসো হয়ে গেছে, বসো, এখনো রান্না হচ্ছে। তোমায় বললাম এই जुगाड़টা করে নিতে। तो और फिर से मैं चला रहा हूँ, और आप देखिए अगर साउंड होता है तो बहुत बढ़िया। तो मैं कुछ दूसरा, ये क्या चलाऊं, सब नया नया गाना है, कॉपीराइट आने का चांसेस ज़्यादा है। माउस भी रिपेयर करना है माउस रिपेयर করতে হবে না, কাজ করছে না এগুলো। अच्छा अच्छा, ठीक है, साउंड आ रहा है बराबर। अब मैं इसका माउस भी चेक कर लेता हूँ, ओके। ये এইটাও চলছে নাকি একটু চেক করে দেখবে। আচ্ছা ঠিক আছে, এটা পরে করছি, এটা আমি আগে টেস্ট করি, ভিডিওটা শেষ করি। আচ্ছা, পুরোনো কিছু গান নেই এখানে, আমি চালাতে পারছি না, এখানে কপিরাইটের ভয়। সাউন্ড চলে এসছে তোমার, সিডি দিয়ে কিছু চলছে না জানো? সিডি রাইটের প্রবলেম, হ্যাঁ সিডি রাইটের প্রবলেম তাহলে। ওই সিডি ক্যাসেট আমার কাছে নেই মনে হচ্ছে। अच्छा 1 2 3 4 ক্যাসেট নেই, আমার কাছে ক্যাসেট নেই। ओके, तो ये बिल्कुल चल रहा है ना ना, खड़ा है तो जुगाटा करना ना 3 मास गारंटी दे दीजिए। सो गाइस, ये वीडियो कैसे लगा अब जरूर बताइएगा, और ये जिसका लैपटॉप है उसको एक बार देख लीजिए, आरामबाग से आया है। हाई कर दो, हाई बोलो, रिकॉर्डिंग बोलो, सब्सक्राइब करते बोल दो। So guys, thank you very much again. Jai Hind, Vande Mataram. Bye bye guys, love you.